So hello what's happening guys, welcome to another video of चप्पल MC एंड आज हम चप्पल MC में राइड करेंगे जैसे तुम देख रहे हो ना। इस राइड पे तुम्हें आना है ना, सो लिखना /PW पार्टी, तुम इस राइड पे आ जाओगे। पार्क नहीं, हाँ पार्क हाँ पार्क /PW पार्क। ओ मुझे मेरा झूला। ये टेनी नाइट नाम का बंदा है, ये इसको तुम्हें 3500 रुपए पे करने, मतलब 3.5 के। एंड ये तुम्हें इतनी लेजेंडरी राइड देगा भाई जो तुमने आज तक ली नहीं होगी माइनक्राफ्ट में, चाहे तुम्हें कितना ही माइनक्राफ्ट खेला है भाई। ओपी मजा आ गई, मजा आ रही है। मैं ये तीसरी बारी राइड कर रहा हूँ, लेकिन बहुत मजा आ रहा है। जंपिंग पूरा मस्त है भाई, जंपिंग वाला लेजेंडरी है। ओ नीचे गया मैं, वापस पीछे आ गया। ओ भाई मैं जंपिंग वाले में मजा आ गया। मैंने इसको 4K दिए हैं। मैं तो पूरे 1 लाख इधर ही लगा दूंगा, तुम मत लगा देना भाई। भाई कितने मजेदार राइड है, बंदे को पता नहीं कितने पैसे मिल गए होंगे। वो लावा इसलिए रख रहा था कि हमने उसे पैसे नहीं दिए। पीछे नीचे, अब देखो केव के अंदर, अब देखो लेजेंडरी, ये देखो कैसे बाहर निकला है भाई। ये बंदे कैसे मनाते हैं भाई। गाइस ओपी और भी चीजें हैं इस पार्क में, और भी चीजें हैं। हम दे तो चलने वाला ब्रेक। हाँ वहीं आ रहा हूँ अभी मैं। चाहिए तभी लावा डालना था। हाँ भाई मैं सबसे ऊपर जाऊंगा, भाई मैं सबसे ऊपर जाऊंगा। मैं क्या भाई, गौतम को पैसा देना पड़ेगा उसको। अरे मैं हवा में, गौतम को पैसा देना पड़ेगा उसको अभी नहीं। चार्ज नहीं, मैं तो वैसे 2000 मांग रहा है। चार्जर मैं दे उसको। हाँ मैंने भी 4000 ही दिए, किसी ये ज्यादा ये बंदे की। हाँ ये बंदे की। और ट्रैम्पोलिन गाइस इसके नेक्स्ट वीडियो में मैं आप सबको फिर से दिखाऊंगा झूला बहुत सारे। तो गाइस इस वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो। गाइस थैंक्स फॉर वाचिंग, लव यू, बाय। चल बना दे, तू भी बना सकता है। ओ भाई कूदो, ओ भाई ये, अरे यार गले चो रहा हूँ मैं। सो हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू द ट्रिपल एमसी की वीडियो। आज की इस वाली वीडियो में हम आ चुके हैं एक अम्यूजमेंट पार्क में, और ये हमारे जो टेनी टंग का बंदा वो सबको झूला झुलवा रहा है, सब कुछ पैसा ले लेके। और पिछली वीडियो में आप सबने देखा ही होगा। तो आओ आज हम फिर से एंजॉय करेंगे। आज तो अभी तो मैंने सिर्फ एक ही राइड, पिछली वीडियो में मैंने रोलर कोस्टर करा था और वो करा था। अरे मेरे को बाहर निकाल दिया। अरे अबे देखो इधर बैठ के इधर आना है। चलो गाइस, भाई क्या राइड है भाई, क्या राइड है। उसको चलना ही क्या राइड अभी मैंने दिखाई ना भाई, क्या राइड थी। और कुछ नहीं है क्या इधर? मम्मी अरे आइस वाली बोट है ना, आइस है ना इधर, लेकिन इस आइस में करना क्या है भाई। इस बंदे ने गेम में मना दिया भाई, क्या बात है। मजेदार, ये इसके मेहनत करी जाए। 1 लाख हो गए। नहीं हमने इतना पे कर दिया भाई। मैंने इसको भाई 5000 एक्स्ट्रा दूं। मैं भी इसको ज्यादा दे, मैं भी दे देता हूँ। इतने मेहनत करी है, इसको मैं ज्यादा देता हूँ। हर मून क्या खेल रहे हो भाई? तुम तो वाटर अरे वाटर पार्क नहीं है क्या यार यहाँ पे? मैंने यहाँ पे इसको 9000 रुपए दे दिए फॉर योर हार्ड वर्ड। हार्ड वर्ड बोलो। हार्ड वर्ड भाई, कुछ भी कहो भाई, मेहनत कर भाई बनने की। चलो भाई मैं थक गया भाई। क्या खेल रहे हो? What I want, टेनी नाइट लिख रहा है What I want। वाह, मैंने उसको वो से एमएसजी पड़ता है, याद रखियो। फॉर योर हार्ड वर्क लिख दिया गाइस, लिख दिया।
भाई क्या पार्क है भाई, मैं थक गया भाई, मुझे बाहर जाना है भाई, बाहर निकालो। नेक्स्ट राइड, वो लिख रहा थैंक्स। नेक्स्ट राइड। चलो अरे मैंने लिख दिया वी आर टायर। धर्म चलो चलो चलो, आजा ठीक आजा। धर्म धर्म ये अभी बता आइस सकते क्या है? मैं एक और राइड धराम। करके आऊंगा। धर्म बोल। बोट अरे फाइट अप, तूने बोट जब फाइट अप। क्या था, तूने किसको डीएम किया था? बोलना। ओए जब तू स्मॉल अप्लाई कर रहा था तूने हाँ किसको इधर डीएम ऊपर किया था? जाते हैं। अनलिमिटेड टाइम, तू क्या अनलिमिटेड टाइम? 2 के भाई को अनलिमिटेड reply टाइम, कर मैं दो। इसको 5 के दूंगा। $5,000 फॉर बोट फाइट। दे दिया मैंने, पे कर दिए। टेनी नाइट को लिख दिया फॉर बोट फाइट। मैंने लिख लिख दिया, दिया। मैंने लिख दिया, मेरे तरफ से धर्म दे रहा है। थैंक्स यू ऑल। अरे हाँ मैंने 5,000 दे दिए, बहुत है। As you all, हाँ। all। ये भाई बोट लगाओ है, नबी। फिर ब्लॉक कर अबे दियो। ये क्यों आ रहा है? इसने कुछ नहीं करा। ये क्यों आ रहा है? तो बाहर निकालो। ये बोट तोड़ देगा जिसने पैसे नहीं दिए। मैंने तो लिख दे मी एंड सबका नाम लिख दे, कौन कौन है तेरे साथ। नाम अपने चारों का लिख दे, 5 के और दे स्लैश दे। मैसेज टेनी नाइट डेयरडेविल टिक्कू और अनिकेत, टिक्कू पाँच अनिकेत और दे। एंड मी। 5,000 और दे दे। लिख दिया, 5,000 दे भी दिए। चलो तो समझ ले 1 लाख तो हमने दे दिए। 1 लाख से ज्यादा। अरे बोट में गई। धर्म दोबारा लिख दो उसको। दे रहा। अच्छा ये तो फूल फूल दे है, पॉपी। अरे अरे इस पे 100। अरे ये रही ना बोट, बैठ जाऊं। दोबारा लिख। क्या? वो लिख मी एंड वो गिव मी द बोट। अरे यार को बोट चाहिए। दे दो। अबे तेरे साथ कौन बैठ रहा है? जा रही है। ओ भाई क्या लेजेंडरी बंदा है भाई, ये क्या लेजेंडरी बंदा है भाई। मजा दर दर क्या कर रहा, टक्कर के मार रहा है। मैं बोट फाइट है भाई ये। अच्छा बोट फाइट, आजा दर मुक्के चलाओ ओए। भाई इस तरह जल्दी से प्रो बन जाए और अपना फेंस पार करके चले जाए। फेंस पार करके चले जाए हम। अबे ये बिना पैसे वाला क्यों है? क्या नाम है इसका? रुक जा मैं इसको लिखता हूँ, क्या नाम है? लोगू। लिख दिया। मजे ले रहा है। लिख दिया स्लैश अच्छी की, बात है ना। लिख दिया कि नोबू। अरे क्यों, कोई बात नहीं ना, चलो कोई बात नहीं। कोई बात नहीं ना। तो लिख दे इट्स ओके, लिख दे इट्स ओके, लिख दे। धर्म ऐसे, अरे यार धर्म ऐसे नहीं। उसको बोल 2,000 उसको बोल दे दिए 2,000 और दे दिए। इस वो बोल बंदे दे के नुबू, पैसे मैं दे रहा हूँ। ऐड नुबू कर दे, ऐड नुबू कर दे। ऐड नोबू। एंड नो। तो एमएसजी कर उसका, एमएसजी कर। लिख दिया ऐड नोबू लिख दिया। एंड वो लिख रहा है थैंक्स। अब वो बैठ जा। चलो भाई। गाइस कभी भी एप्पल में आओ, वोट की खोलो, पैसे मिलेंगे। /PW पार्क लिखो, ये बंदा ऑनलाइन होगा टेनी नाइट करके। सामने देखो क्या है, सामने देखो बड़ा सा वाटर। इसको पैसे देते जाओ, ये तुम्हें राइड ये करते जिम है। जाएगा। ये जिम है क्या? ये जिम लग रहा है मुझे। चलो बॉडी बना दे। भाई ये कौन सी बोट फाइट है, हम तो बोट चला रहे हैं। वो भी कह रहा होगा भाई। अरे जाने दे, अटका दिया इस नोबू ने। वो भी चला रहा खेल रहा है। है, खेल रहा हूँ। और भाई मेरे W और घर A, पे बंदा है। W और A दबाओ।
होल्डर को बहुत मजा आएगी। भाई देख कर रहा तू? व्हाट इज दिस, व्हाट इज अरे दिस? ओ भाई दम पे बढ़ गई। भाई मैं थक गया भाई, चक्कर आ गए और रुक जाओ, भाई आगे पीछे मत करियो, अपना गोल गोल घूमने दियो। रुक जाओ मैं इसको लिखता हूँ। मैंने Hey, लिख और दिया listen. एनी मोर राइड। सामने मुझे वाटर पार्क जैसा कुछ तो दिख रहा है। हाँ तो क्या वो वाटर राइड है? नहीं वो तो टूटा हुआ किसी का घर है। सॉरी नो, नहीं है, नहीं है। और नहीं है, बस यही है। हाँ ये चलो, तीन कोई है, ना, कोई ना। लेकिन ये हाँ, तीन भी भाई। क्या ओपी है। भाई Hey, हमने all 3 लाख, listen 2 धर्म। लाख तक तो हमने दे। 50 तो मैंने दे धर्म। दिए। धर्मग चढ़ने के ओए धर्माग, धर्मग धर्मक सुन। धर्मग सुन भाई। ये Hey, all listen, अनिकेत listen. भाई मेरा हम दोनों का काय है? Yes, turn it. धर जग, धर जग। धर जग। धर जग, धर मैंने जग। ये सीखा। मेरा जग बना मैंने- दिया। गाइस चलो हम तो इधर घूमते रहेंगे, मिलते हैं अगली एक वीडियो में। तब तक के लिए टाटा बाय बाय गुड Be बाय only like me. पीस। हाँ वही है जो अभी भाई थोड़ी फाइट तो Guys, कर ले भाई। हम तीनों है ना मिलके, अब है ना हम चारों मालिक की पांचों। तोड़ते मालिक की तोड़ते आ जाओ। आ जाओ मालिक की बोर्ड तोड़ दे। अंडरस्कोर वैभव ने बनाई है। वैभव ने बनाई है। और ये और ये ये और ये दोस्त होंगे ना। और ये पैसा ये कमा रहा है। मैनेजर है उसका, ये मैनेजर है। इस पे इसलिए इसने ट्रस्ट किया हुआ। ये दोस्त होगा ना बहुत अच्छा उसका। ये देखियो ये नोबू और ये टेनी नाइट कर क्या रहे हैं? मुने नोबू और ये टेनी नाइट क्या कर रहे हैं? अबे क्या ये कर रहे हो भाई? अबे भूत चढ़ गया क्या भाई तुम्हारे अंदर? इसको देखो, अरे इसके अंदर तो सच में भूत चढ़ गया। अबे नीचे देखो कौन है I वो? like देखो you. हवा में कौन जा रहा है? वाटरमेलन मेलन। MLG 10 hit. I like your place. I recorded. I upload. आई विल अपलोड। I will upload. Sorry. Oh. I will upload. I will upload video. अपलोड तो लिखा नहीं। अपलोड। मैंने 10,000 दे दिया हम चारों के लिए रोलर कोस्टर में। ठीक है, हम चलो, चारों चलो, के चलो। लिए दे दिए। अबे सक्षम सुंदरम चलो कौन आ चलो गया? चलो चलो, चलो, होने चलो। दो ना, होने दो। अबे ये कौन बैठ गया? अरे जाने दो, कोई बात नहीं, 10,000 दिए। हाँ ले। उसको बोल प्लेस 4। प्लेस 5, हाँ 5। नोबू भी तो है, एक नोबू करके भी तो है। टिकू तू जाएगा अब। जा जा जा। क्या वाह भाई कैसे धक्का दे रहे हो? यही दे सकता है सिर्फ 10 इन नाइट। Moonriser Gaming। हाँ गया गया गया, एक और प्लेस करेगा ये अब। नोबू नोबू बैठ बैठ गया, भेज दो इसको। खत्म हो गई क्या? 5,000 भी अनिकेत चलो, बैठ गया। जाओ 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 जाओ, मैं बैठ गया। मुंह ना जाओ, मुंह ना जाओ। देखो इसका ना मेहनत सुबह 100 के थे पता है। हम पिछली वीडियो में भी गए थे और इस वीडियो में भी जा रहे हैं गाइस। यस भाई 100 के हमने ही 100 के दिए, 2 लाख भी हमने ही कर दिए। नहीं भाई ये मेहनत है। मेहनत का फल अच्छा होता है भाई। हाँ वेट टीटू भाई मजा आ गया भाई। पैसा मजा आ वसूल है गया। भाई। एमसी वसूल है, एप्पल एमसी वसूल है। गाइस जब भी एप्पल में आओ /PW पार्क जरूर आना। बहुत एंड ये मैं तुम्हें टैपिंग करने के लिए नहीं बोल रहा हूँ, मैं रियली आया हूँ। मॉड
था अभी ऑनलाइन, क्या था उसका नाम, वो आया था पहले, ईपो। हाँ ईपो। गौ भी जा रही है। नोबू भी गया बहुत आगे। अरे नोबू भी है, नोबू भी है, नोबू भी है। नोबू भी मजे कर रहा है भाई। हम तो फालतू में वो करते थे, लाइफ स्टाइल खेलो यहाँ तो। और क्या, मजा तो यहाँ है भाई सबके साथ। गाइस दिस इज ओपी। क्या राइड है। अरे मून एप्पल एमसी के वॉइस 2 में वो बैठी है, नेक्स्ट नहीं बैठी है। भाई चुप हो जा भाई, तू चुप हो जा। क्यों भाई, हम एप्पल लेन खेल रहे हैं, हम खुश हैं, ठीक है, हमें कुछ नहीं सुनना, हमें नहीं जाना। अनिकेत भी कह रहा है ये बनाएगा अनिकेत। हाँ बना मनाओ बनाओ भाई, हम फ्री की राइड लेंगे, तुम मनाओ। हम भी पैसे लेंगे। हम पैसे लेंगे। बोलो भाई। अरे भाई एप्पल एमसी खेल रहे हो। भाई हाँ भाई। हम नीचे जाएंगे और एकदम मस्त पानी में बाहर आएंगे, वो भाई मजा आ जाएगा। भाई मैं आ जाओ। मजा आ गया, मजा आ गया। पहले उतर गया यार। हाँ नोबू पहले उतर गया, बेचारे को वो जल्दी था ना, वो जल्दी था ना। नहीं, सबसे पहले मैं आ गया। अनिकेत भाई ने मेरे को सामने चलना यार तुम। अनिकेत भाई मेरे को पीछे भेज ओ भाई। भाई क्या बात है, एक और बारी करे वो नहीं है राइड। क्या भाई मैं दो 10,000 दो इसको, 10,000 दो। वन मोर टाइम स्लैशर, वन मोर टाइम। तेरे में 10,000 दे दिए इसको। पुनीत भाई मैंने भी दे दिए। मैंने भी दे दिए। 30,000 आ गई भाई। जा भाई नोबू तू पहले चले जा। गाइस ये रैंडम है वैसे। इसके पैसे हम भर रहे हैं। वी आर गुड स्लैश ओके गाइस बाय। आई विल नॉट फॉरगेट। अबे भाई काट लगा। चल निकल यहाँ से, चल निकल। अनिकेत भाई नोबू को जाने दो। अरे मून यार कहाँ है, टेनी नाइट कहाँ है। टेनर चला गया। पुनीत भाई कौन से रिलीज में खेल रहे हो। 10,000 खा गया। मैंने भी आ गया लेकिन मेरे को राइड मिल गई। भाई चलो आप हमें राइड नहीं मिले, तुम्हें कैसे मिलेगी। बोलो। अरे सामने रोको रोको भाई, कोई राइड रोको। अरे पुनीत से मैं आ गया। अबे जाने दो, पीछे जाने दो। पीछे रोक लो। भाई टिको धक्का दे मेरे को। हाँ, टिको जल्दी आ। हाँ टिको मेरे को धक्का दे पहले। नहीं यार साथ में चलते ना। हाँ, हम साथ में तो दो लेते आते रहो। प्लेस कर रहा है। भाई कौन से अबे हेरो पैक रहा है, चीटिंग करता। प्लेस करना भाई। अंडे पैक रहा है भाई। अनिकेत आप चले जाओ, के बाद चले जाओ। एक और दे देगा। अनिकेत आजा। वो टेनी नाइट वो फिल करके आ रहा है। कौन से रिलीज में खेल रहे हो। गाइस ओपी भाई। हम एप्पल हिल में स्लैश PW पार्क आना है तो आ जाओ, नहीं आना तो मत जाओ। वापस आ जाओ। नहीं मैं चल पहुंच गया, बट टेनेट को बोल देता हूं यू गॉट चैनल। जा रहा है। जाइन दो। अनिकेत जा। अनिकेत भाई तुम जाओ। भाई मजा आ गया भाई। अनिकेत वाली वीडियो क्या कहते हैं, जो भी है भाई बहुत। जा अनिकेत जा। चल निकल। नहीं तू जा। मैं सबसे बड़ा हूं तुझे। अबे ओए एक और स्पॉन कर दी उसने। चलो भाई चलो। चल। अरे मून तो पीछे पहुंच गए। मून एक और राइड लेके आ जाओ। मैं आ रहा हूं। इसको मैंने बोल दिया मैं 3 PM पे कल तेरी वीडियो अपलोड करूंगा। कल ये अपलोड करूंगा भाई। मैं भी कल अपलोड यही करूंगा। मैं भी सेम।
भाई अम्यूजमेंट पार्क। भाई कहाँ भाई मेरा मन है भाई इसका 1 लाख रुपए दे दूं भाई। मुंह सबसे ऊंचे जब चले जाओ ना तब एक स्क्रीनशॉट ले लेना थंबनेल के लिए। तुम भी मैं भी। तो नीचे आ गया कोई ना, मैं तो वीडियो से काट लूंगा। हमने तो वीडियो से काट लूंगा। ले लिया 3-4 स्क्रीनशॉट ले लिए। स्मॉल की किट भी खोल ली हमने, कीज भी खोल लेते हैं एंड देन वीडियो खत्म करते हैं क्योंकि वीडियो वैसे भी बहुत लंबी हो गई है भाई, 20 मिनट की। हेलो पुनीत भाई मेरे को भी ले लो यार वीडियो में। तभी आ जाओ। तभी से कार्ड्स खत्म नहीं होती। हाँ ये खरीदता है लगा देता है। तो मैंने स्लैश बेल अभी इसमें 3 लाख हो जाते हैं इसलिए अभी खरीद लिया। क्या है? एनी नाइट 10 मुन पे करते हैं 10-10 हजार मिलके इसको 3 लाख करवा दें इसके। हाँ पहले तुम समझो भी लाइन से जाओ। अरे पे कर दो इसको 10,000। अभी रुक जा लाइन से जाएंगे लाइन ठीक से है ठीक है ठीक है ठीक है। पुनीत ओए भाई यार रुक जाओ यार, वीडियो चल रही है। ओके मैं आ गया मैं। टिक्कू मेरे को भी ले। वो आप कहाँ जा रहे हैं? और रुक अबे फ्री अबे खाली बैठ के हटा नहीं। अरे वापस से मैं आ गया। वो बैठा था उसके ऊपर, वो ले गया वो छोड़ के चला गया। भाई कितने ब्लॉक्स टूटे हैं भाई, क्या मेहनत है बंदे की। रियली भाई सैल्यूट भाई सैल्यूट टू। चलो आ जाओ आ गया मैं। This is अब है ना चारों मिलके 10-10 हजार पे कर दो। 3 2 कर दे दिए। दिया मैंने। 2 बंदों ने नहीं दिए, अनिकेत तू भी तो दे। दे दिए अनिकेत दे। हाँ मून तुम मून पैसे दो उसको 10,000। मून यार 10,000 दो ना। हाँ अरे 1 लाख दे दिए मून ने। फॉर योर हार्ड वर्ड सब लिख दो, फॉर योर हार्ड वर्क। मैंने इसको 70,000 और दे चलो गाइस मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक टाटा गुड बाय पीस आउट।